आज दिनांक 26/2/2024 को पुलिस लाइन बलिया स्थित आरआई के मकान की छत की मरम्मत ठेकेदार तनवीर आलम द्वारा कराई जा रही थी। आज समय करीब 10 बजे छत पे काम कर रहे मजदूर सरल पुत्र रामनाथ ग्राम बहेरे की नीचे गिरने से उसे काफ़ी चोटें आई थी, जिसे इलाज हेतु जिला अस्पताल बलिया भर्ती कराया गया था। इलाज के दौरान उपरोक्त मजदूर की मृत्यु हो गई। इस संबंध में पंचायतनामा एवं पोस्टमार्टम की कार्रवाई की जा रही है। बलिया की पुलिस की तरफ से भी मृतक के परिवार को आर्थिक सहायता की जाएगी।